Welcome to Martinique Beach. भाई साहब ये जो बीच चेयर है ना, बेस्ट बीच चेयर है। ये मिलती है। हाँ जी एवरीवन, वेलकम बैक टू द चैनल। तो आज है सितंबर 9 और आज हम आए हैं बीच पे। आज यहाँ पर 36 डिग्री वार्म टेम्परेचर है। आई थिंक ये लास्ट बीच डे होगा समर का, सितंबर में कर रहे हैं। तो हम आए हैं मार्टिनिक बीच। ये है मस्कट ऑर्बिट हार्बर में। तो हैलीफैक्स से 1 घंटा दूर है ये। दिस इज़ द लॉन्गेस्ट सैंडियस्ट बीच इन नोवा स्कोशिया। 5 किलोमीटर लॉन्ग शोर लाइन है इसकी। ये वन ऑफ द बेस्ट बीचेस है सर्फिंग के लिए। यहाँ पर सर्फ स्कूल भी है, तो बहुत सारे लोग यहाँ सर्फिंग करते हैं, बच्चे वेव जंपिंग करते हैं। ये वन ऑफ द वेल नोन बीचेस है नोवा स्कोशिया में। आई थिंक इट्स अ मस्ट विजिट इन समर, और सितंबर में खासकर पानी काफ़ी गर्म हो जाता है, तो सितंबर इज़ अ गुड टाइम टू विजिट दिस बीच एज वेल। देखो जी, कितनी वेव्स आ रही हैं यहाँ पर, पानी की आवाज़ सुनो। काफ़ी फॉगी है आज, बट वो देखो बीच पूरा लॉन्ग, पूरा लूप है उसका, 5 किलोमीटर लॉन्ग। यहाँ लोग पिकनिक करते हैं। अभी ये सुपरवाइज नहीं है बीच, क्योंकि सितंबर 2 तक सुपरविजन रहता है, लाइफ गार्ड नहीं है, सो यू हैव टू गो इन योर ओन रिस्क। और ये पूरे सैंड ड्यून्स है पीछे, और वो उसके अक्रॉस, पेड़ के अक्रॉस पार्किंग है। पार्किंग लिमिटेड है यहाँ पर, तो एज ऑलवेज पार्किंग के काफ़ी पंगे इस बीच पे भी। काफ़ी पार्किंग लॉट्स हैं यहाँ पर, 8 पार्किंग लॉट्स है, बट वो हमेशा फुल रहते हैं। तो हमने रोड पे पार्किंग की है, वहाँ से 4-5 मिनट्स की वॉक थी ये बीच पे आने के लिए। तो यहाँ के 2 सेक्शन है। मैंने पिछले साल भी एक वीडियो बनाई थी, आई पुट द लिंक अप हेयर। वो उसमें दिखाया था, हम लोग पहली बार बीच आए थे, नया नया था उस समय, तो उस समय हम लोग दूसरे सेक्शन में थे। यहाँ पर काफ़ी सीवीड सी, ये वाला क्लीन सेक्शन है। तो ये देखो जी, ये कितनी अच्छी इसकी रेत, वो पूरा अपना जैसे करेबियन साइड की रेत होती है ना, उस टाइप की है रेत। काफ़ी वार्म है और ये क्लीन है। यहाँ वीड्स, सी वीड्स कुछ भी नहीं है। ये देखो यहाँ इस बीच पे क्लैम्स काफ़ी मिलते हैं। काफ़ी क्लैम्प्स है इस बीच पे। जब वेव्स वापस जाती है, ऐसा लगता है आपके पैर को ये ज़मीन खिसक रही है और आप पीछे जा रहे हो। तो अभी ऐसा लगता है, वो मेरे को फील हो रहा है, ये तो ऐसा लगता है कि जैसे पूरा ओशन वापस जा रहा है, रिट्रीट हो रहा है। चलो जी, थोड़ा बीच पे वॉक करके आते हैं, आपको भी दिखाते हैं ये कितना बढ़िया लॉन्ग सैंडी बीच है। देखो जी, ये है ना, ये लाइफ गार्ड की चेयर। अभी तो सीज़न ख़त्म हो गया है, तो है नहीं। और ये फिर से वही, हाँ, सीगल, ये आपको हमेशा दिखते हैं बीच पे, फूड के लिए घूमते रहते हैं। काफ़ी एंट्रेंसेस है यहाँ पर, 8 पार्किंग लॉट है। नंबर 3 का है पार्किंग लॉट से एंट्रेंस है, तो ऐसे 8 पार्किंग लॉट है ऑल अलोंग द बीच। तो हर एक पार्किंग लॉट पे आप पार्क करके देन यू कैन एंटर द बीच एट डिफरेंट लोकेशन। सितंबर हैलिफैक्स नोवा स्कोशिया में यूजुअली काफ़ी वार्म होती है, तो 1-2 बीच डेज निकल ही जाते हैं सितंबर में भी। तो प्रोज में इस बीच का है कि दे हैव एम्पल वॉशरूम्स एंड रेन स्टेशंस, चेंज स्टेशंस। अगेन द वेव्स आर ऑसम, पानी काफ़ी वार्म है कंपेयर टू अदर बीचेस। सर्फिंग के लिए बहुत बढ़िया बीच है ये। और कॉन्स में अगेन पार्किंग इज़ अ बिग इशू। She's a beginner, she said, so she's going to surf, let's see. ये really good। भाई साहब ये जो बीच चेयर है ना, बेस्ट बीच चेयर है।
ये मिलती है कॉस्को में, टॉमी बहामा नाम की है। सो इसका क्या है, ये बहुत लाइट वेट है, यू कैन कैरी इट। ये बैकपैक की तरह ना इसके स्ट्रैप्स हैं यहाँ पर, तो उसको आप बैकपैक की तरह अपने कैरी कर सकते हो। स्टोरेज पाउचेज हैं, तो साइड के पाउचेज हैं। और इसका बेस्ट है, इट बिकम्स अ लाउंज चेयर। दिखाता हूँ मैं, देखो जी, इट बिकम्स अ कंप्लीट लाउंज चेयर। एंड यार उसको बस पुल करो ऊपर और ये बन गई सिटिंग चेयर। सामान उठा के वॉक कर रहे हैं वापस कार की तरफ। बीच डे इज डन। ये होज है पैर धोने के लिए, वॉशरूम जी। ये आ जी हाईलिफैक्स सर्फ स्कूल, यहाँ पर ये सेटअप करते हैं। अभी बस हो गया आज का दिन खत्म। तो ये रही जी वॉक टूवर्ड्स द मेन रोड जहाँ हमने कार पार्क करी है। ये पार्किंग लॉट एक है, ऐसे 8 है। होप आपको ये अच्छा लगा होगा, छोटा सा व्लॉग अबाउट मार्टिनिक बीच। इट्स अ मस्ट विजिट बीच इन सितंबर फॉर श्योर इन हैलिफैक्स। तो ऐसे ही सपोर्ट करते रहो। तो मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट एडवेंचर में, तब तक के लिए सी या बाय एंड डोंट फॉरगेट टू लाइक शेयर सब्सक्राइब।